चलो ठीक है, सेहत भी किस ने कैसी है, आई होप उम्मीद करता हूँ कि सब दोस्त खैर वाफियत होंगे। तो फिर चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। दोस्तों ऐसे ही बने हैं बेड, दी परदी है, लिफ्ट है, डबल जाल किते दा स्टील शील, साढ़े सुपरवाइजर साहब ने, ठेकेदार साहब है, कंक्रीट जी है वो शुरू कर दी है पंप के नाल। इंची का सरिया पाया तो बिल्डिंग जी है ना उहदे विच कोई भी बिल्डिंग वो देखो कि सरिया कितना क पाया जाता, छत्तियां च भराई है दी असी जी है ना भराई शुरू कर दी है। माशाल्लाह बड़ा अच्छा काम किया लड़कियां ने, बड़ा अच्छा वर्क होया। लिफ्टा ने जी ओवरऑल कंप्लीट हो गया। बच्चे सरिए को मैसरे रहते हैं वो पाने पे साडा फोरमैन है जी भरा उर्फ बारू। इंजीनियर आया चेक करके गया कंस्ट्रक्शन वाला वो आंदा भाजी सरिए थोड़े बेचने सरिए जो ना पाओ इंची दे ने देखो कड़ा कड़ा मोटा सरिया पाया सारा फोरमैन है जी। इस तरह वीडियो का अख्ताम करने। अल्लाह हाफिज़।